एक पेड़ पर एक चतुर कबूतर मीठू रहता था। पेड़ के नीचे एक बिल्ली झपट्टी रहती थी, जो हर वक्त कबूतर को पकड़ने की कोशिश करती रहती थी। लेकिन मीठू बहुत समझदार था। एक दिन झपटी ने चाल चली और बीमार होने का नाटक किया। वह बोली, मीठू भाई, मैं अब बूढ़ी हो गई हूं, मुझसे कोई शिकार नहीं होता, बस तुमसे दोस्ती करना चाहती हूं। मीठू ने मुस्कुराकर कहा, अगर तू दोस्त बन गई है तो अब मुझे ऊपर बुलाने की बजाय खुद उड़कर मेरे पास आ। बिल्ली को उसकी चतुराई समझ में आ गई और वह चुपचाप वहां से भाग गई। सीख बुद्धि से बड़ी कोई ताकत नहीं होती। मीठू अब दोस्तों के साथ मिलकर अपने अनुभव बांटता है, यह साबित करते हुए कि बुद्धिमानी हमेशा जीतती है। मीठू अपने दोस्तों को बताता है कि कैसे उसने झपटी की चालाकी का सामना किया और सबको यह सिखाता है कि हमेशा समझदारी से आगे बढ़ना चाहिए।